अस्सलाम वालेकुम वेलकम इटालिया पाकिस्तान विक्स ब्लॉग चैनल प्यारे वीवर क्या हाल चाल है आपका कैसे हैं जी आप हम उम्मीद करते हैं आप बिल्कुल सही होंगे हुँगा। ठीक होंगे दुआ करते हैं अल्लाह ताला आपको सेहत दे तंदुरुस्ती दे अपने हिफ्सो मान में रखे तो आज ही मैं आपको वो कपड़े दिखाने लगी हूँ जो मैंने एक बार आपके साथ तकरीबन पंद्रह बीस दिन पहले वीडियो शेयर की थी तो उसमें दिखाया था कि मैं कपड़े सिलाई करूँगी अपनी नूह के तो वो हो गया सिलाई उसके साथ साथ मैंने अपने और नवेरा का भी एक एक, एक दिन कुर्ता सिलाई किया तो वो भी आपको दिखाती हूँ तो आप हमारे साथ रहें वीडियो को इन्जॉय करें आएँ फिर मैं आपको दिखाती हूँ अच्छा जी ये रही मेरी शर्ट कुर्ता जो मैंने सिलाई किया था इसके ऊपर ये देखें बहुत खूबसूरत सा पैच बना है जिसके ऊपर शीशे लगे हुए हैं और ये चुनरी का डिज़ाइन जो होता है ना उस डिज़ाइन में और ये दरमियाने से मौसम में पहनने वाली जो मोटी कॉटन होती है ना वो है तो यहाँ पर सर्दी काफ़ी ज़्यादा हो जाती जो बहन भाई इटली में उनको तो पता है इसी वजह से मैंने जनाब इसके साथ ना इसकी शलवार नहीं सिलाई की तो मैं इसके साथ ये देखें टाइट्स ले आई हूँ तो ये ना इतना ज़्यादा वो फिटिंग वाला जो होता है ना वो वाला भी नहीं है और इतना ढीला भी नहीं है मतलब सर्दी कवर करने वाला दरमियाने से मौसम है इसके साथ मैं टाइट्स ले आई मैंने कहा चलें ये चल जाएगा तो कैपरियाँ मेरे पास ब्लैक और वाइट हैं अगर ज़रूरत हुई तो वो यूज़ कर लूँगी ये हो गया जी मेरा ड्रेस अच्छा जी पहले मैं पूरा आपको दिखाती हूँ फिर नज़दीक से दिखाती हूँ ये रहा ना मेरा का ये देखें ये ना इसकी खाला ने कढ़ाई करके भेजी थी तो ये ना शर्ट थोड़ी शो, छो, मतलब छोटी होगी थी शॉर्ट होगी थी तो साथ ही उन्होंने ये सीढ़ी लाइस और ये शटर लाइस जो ना वाइट कलर की वो भी भेजी थी इसके ऊपर हाथ की कढ़ाई की हुई है तो इसके बाजू जो ना ये देखे मैंने बनाए हैं बेल बॉटम और आगे से मैंने गुलाई वाली शेप यूँ नहीं दी कि अगर मैं यहाँ से दूंगी तो इसकी ना आगे से कढ़ाई कट जाएगी तो इस वजह से फिर मैंने ना इस तरह की बेल बॉटम जो है ना बना दी मैंने कहा चले कोई बात नहीं खैर ऐसे ही चल जाएगी तो यहाँ पर इसका मैं आपको गला दिखाती हूँ ये देखें इसके ऊपर भी कितनी खूबसूरत कढ़ाई हुई है मैंने इसकी खला को बोला था कि डिज़ाइन पर ट्रेस करवा के ना तो धागा लेके तो मुझे भेज दो मैं खुद ही कढ़ाई कर लूँगी कहती छोड़ तूने क्या करनी मैं खुद ही करके भेज देती मैंने कहा चल बहन फिर नेकी और पूछ पूछ बना के भेज दे तो उसने कढ़ाई करके भेज दी अल्लाह ताला उसको सेहत दे तंदुरुस्ती दे तो हमेशा खुशहरबाद रखे आमीन तो इसकी मैं बैक साइड भी आपको दिखाती हूँ ये जी इसका बैक साइड का गला है उसके ऊपर भी देखे कितना प्यारा डिजाइन बना के कढ़ाई वाला जो ना बहुत खूबसूरत सा मेरी बेटी के लिए भेजा उसकी खाला ने तो यहाँ पर ये देखें इसकी बैक साइड जो है ना उस पर भी वैसा ही डिज़ाइन कर दिया मैंने जैसे सामने का था तो अभी इसको स्त्री नहीं किया प्रेस नहीं मारा मैंने कहा चले अगले सीज़न में इस्तेमाल होगा ये गर्मियों का है इस वजह से मैंने कहा इसको ऐसे ही अभी फिलहाल रखती हूँ तो यूज करने वाले वो साथ साथ स्त्री करते रहते हैं कौन से ख़त्म इसत्री की मतलब स्त्री करने वाले कपड़े कौन से खत्म होते हैं मुकते हैं तो ये रहा जी मेरी नू का ड्रेस जो मैंने सिलाई किया है ये देखें जी चिकन की कढ़ाई जो होती है ना चिकनकारी मेरे ख्याल इसको बोलते हैं उसमें है तो इसको ना इसका गले के ऊपर इस तरह करके डिजाइन बना हुआ था और सिर्फ गला जो ना काट के बना सकते थे ठीक है जी तो इसके ना कपड़ा बिल्कुल इतना कम कम आता है मैं तो खुद परेशान हूँ कि जो हमारी तरह थोड़ी जवान बहने हैं उनके ड्रेस कैसे बनते हैं तो ये रहा इसका बाजू तो फिर जो साइड से कपड़ा निकला था ना बैक साइड से उसका बाजू बनाया देखें बाजू में जोड़ भी आया है लेकिन गुजारा हो गया तो ये फिर जो कपड़ा थोड़ा सा उतरा था तो उसकी इस तरह करके ना आगे लैस की लैस और ना पैच का पैच बना के लगा दिया ताकि प्यारा हो जाए और यहाँ पर ये रही इसकी कैपरी कैपरी बिल्कुल सिंपल है सादी है ये देखें ठीक है जी ये रहा एक सूट ये रहा जी ब्लैक वाला जो मैंने आपको दिखाया था कटिंग करते वक्त ही दोनों ड्रेस और साथ अपने भी सिलाई किए जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा सा टाइम मिलता गया वैसे वैसे सिलाई करती थी तो यहाँ से ना ये थोड़ा सा डिज़ाइन जो है ना ये देखें ये इतना बड़ा फूल था मैंने आपको दिखाया था जो बहन भाई ने वीडियो देखी उनको पता है वो कटिंग होगी कटिंग हो गया फूल थोड़ा छोटा हो गया लेकिन लेंथ कम होगी क्योंकि इसका पैच था तो पैच फिर इसी तरह जो इसके साथ फिक्स होना था जॉइड होना था ठीक है जी तो इसके अंदर ये देखिए सीढ़ी लैस की तरह क्रोशिया की लैस बनी हुई है जो लगी हुई है ये लैस है और जनाब ये रहा इसका खूबसूरत सा गला है तो इसका भी गला गोल ये इसके अंदर बटन लगे हुए थे और मशीन की कढ़ाई हुई हुई है ये भी काफी प्यारा लग रहा बनने के बाद ना और ये इसके बाजू जो है वो भी देखिए उसी तरह आगे छोटा सा कपड़ा लगा के इसका भी डिजाइन बना लिया पैच का पैच और लाइस की लैस ठीक है जी तो इसके गले के ऊपर बटन लगे इस पर मशीन की कढ़ाई ये भी काफ़ी प्यारा बन गया और इसकी कैपरी जो है वो भी सादी है ये रही जी इसकी कैपरी ये भी बिल्कुल सिंपल है सादी है और ये थोड़ा सा ना कॉटन से हट के जैसे लीलन वगैरह नहीं होती इस तरह का स्टाफ है कपड़े का ना तो ये रहा इसका बेल्ट इस तरह लास्टिक डाल के ये बना लिया तो ये जो कपड़े हो गए हमारी सिलाई तो आप बहन भाई हूँ सर के वास्ते वीडियो को पूरी देखना है चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना है आपने ठीक है जी अच्छा जी ये रहा कैपरी का कपड़ा जो मैंने अपना सिलाई किया है तो ये पीस अंदर से बचे थे जो वो भी मैंने संभाल के रखे हैं मैंने कहा इसकी ना एक शर्ट और बनाऊंगी ब्लैक कलर की क्योंकि ये सर्दी में पहनने वाला नहीं है दम्याने से मौसम में पहनने वाला है तो ये मैं इंशाल्लाह शब शर्ट बनाऊँगी तो आपके साथ शेयर करूंगी तो यहाँ पर एक नई सिस्टर ने मेरा चैनल ज्वाइन किया वो इतने खूबसूरत कपड़े सिलाई करती हैं बहुत ही प्यारे मुझे नहीं पता वो पाकिस्तान से कहाँ से है लेकिन बहुत प्यारे कपड़े सिलाई करती हैं तो अगर मैं पाकिस्तान में होती और वो पाकिस्तान में कपड़े सिलाई करती तो ज़रूर उनसे करवाती तो इसी के साथ मैं आपसे चाहती हूँ इजाज़त जाने से पहले जो बहन भाई नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें प्यारा सा कमेंट करें और जो पहले से हमारी वीडियो देखते हैं लाइक कमेंट करते हैं उनका तहे दिल से शुक्रिया फिर मिलती हैं एक और नई वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़